अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, कैसे हैं आप। मैं हूं आप सबकी दोस्त नैना चांग। आज मैं आपको बताऊंगी बायो एक्वा की इस सीरम के बारे में, या ड्यू कह लें, इसको एसेंस भी कह सकते हैं। ये सीरम वो है जो आपकी स्किन को बनाएगी जवान, खूबसूरत और यूथफुल, क्योंकि इस पर यही लिखा हुआ है कि ये आपकी स्किन को करती है रिपेयर। अगर आपकी स्किन फॉर्मूले या कुछ ऐसी क्रीमें या कोई हार्मफुल चीज़ लगाकर हो गई है ख़राब, तो आप यूज़ करें ये सीरम, क्योंकि ये हमारी स्किन को करती है मॉइस्चराइज, स्किन को ड्राइनेस से बचाती है और स्किन के अंदर वाटर की कमी को करती है पूरा, और स्किन को बनाती है टेंडर एंड प्लम्प। इसको यूज़ करने का तरीका ये है कि सुबह सुबह आप अपने फेस को वॉश करके अच्छे से उस पर ये सीरम अप्लाई कर सकते हैं। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, वाटरी है थोड़ी थोड़ी, और लगाने में बहुत अच्छी है क्योंकि ये जल्दी एब्जॉर्ब हो जाती है स्किन के अंदर, ज़्यादा ऑयली फील नहीं करवाती। इसलिए इसको आप सुबह या शाम के टाइम किसी भी वक्त लगा सकते हैं। ओके बाय, खुदा हाफिज़ दोस्तों। लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब।